अशोक बेस्ट हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ में है नवादा बिहार से संतोष कुमार जी, दूरबीन द्वारा कान के ऑपरेशन के लगभग 1.5 महीने बाद। और अब हम जानना चाहेंगे संतोष जी से। संतोष जी, अपने गांव और जिले के बारे में बताइए। सर, मेरा गांव नवादा हुआ जी, नवादा डिस्ट्रिक्ट हुआ जी। गांव बेरमी है। संतोष जी, आपको ऑपरेशन से पूर्व क्या क्या तकलीफें थी? कान में सीटी आना, जी। पर्दे में छेद था सर, जी। अब भारी भारीपन बुलंद। ऑपरेशन के बाद इन तकलीफों में कितना आराम है? बहुत आराम है सर। सुनाई कैसी है आपके इस कान की? बहुत अच्छा है सर। ठीक है, तो ऑपरेशन के 45 दिन बाद हम आपके कान की स्थिति को देखना चाहेंगे। सबसे पहले हम कान को बाहरी रूप से देख रहे हैं। यहाँ हम देख पा रहे हैं किसी प्रकार का बाहरी निशान नहीं है, क्योंकि ये ऑपरेशन पूर्ण आंतरिक विधि द्वारा ट्रांसकनल मेथड से हुआ था। ग्राफ्ट भी आंतरिक रूप से ही हार्वेस्ट किया गया था। और अब हम कान की आंतरिक स्थिति का अवलोकन करेंगे। साथीगण, आप यहाँ देख सकते हैं